अभी मैंने एक पिछली वीडियो बना के डाली थी, तुम्हें पता है उसमें सिलाई में। अब दोस्तों मैं सिलाई का एक स्टाइल आया कुर्ते का और उसका बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों मुझे टाइम मिल पाता नहीं है तो मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ दोस्तों। इस चक्कर से तुम मेरे चैनल पर जुड़े रह करो, एक ना एक दिन तुम्हें वीडियो मिली जा करेगी रोज डेली, हफ्ते के हफ्ते। मगर दोस्तों क्या करें, काम भी करना होता है हमें और सारी चीज़ करनी पड़ती है, तो हमें वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता दोस्तों। अब मैं दिखाता हूँ तुम्हें अंदर जाके क्या काम होता है क्या नहीं होता है, ठीक है। और इस टाइम कुर्ते का स्टाइल चल रहा है और बताने वाला हूँ मैं उसका क्या रेट है क्या रेट नहीं है। दोस्तों मैं एक बात और बता दूँ, दो कैटेगरी की मेरी वीडियो बनती है, एक तो ब्लॉग की बनती है और एक सिलाई लाइन की होती है, क्योंकि मैं सिलाई का काम करता हूँ दोस्तों, तो इसी हिसाब से सिलाई की मैं वीडियो बनाता हूँ। दो कैटेगरी की मिलती है, एक ब्लॉग और एक सिलाई का। और हफ्ते में टाइम लग जाता है दोस्तों। अब लंच में हूँ मैं, क्योंकि लंच में ही टाइम मिलता है मुझे, तो लंच में बनाता हूँ मैं वीडियो। इसके लिए दोस्तों बने रहो और मेरे चैनल पे बने रहो, लाइक करते रहो, लाइक सपोर्ट बनाए रखो यार दोस्तों, है नहीं है। मुझे भी पता लगेगा मेरे साथ कितने लोग जुड़े हुए हैं, तो मेरे उम्मीद नहीं टूटेगी, मैं भी यूट्यूब पे काम करते रहूँगा दोस्तों, है ठीक है। जय हिंद जय भारत। और मैं अगले दिखाता हूँ अभी क्या स्टाइल आया क्या नहीं आया, ठीक है दोस्तों। मैं कुर्ते का सैंपल ले आया हूँ, तो मैं अब दिखाता हूँ विस्तार में क्या है क्या नहीं है। अब देखो जो सिलाई के कारीगर हैं वो गौर से देख लेना क्या है कुर्ते में क्या रेट मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है वो दोस्तों। और लाइक कमेंट शेयर करते रहो दबा के, और मैं तुम्हें वीडियो लाते रहूँगा। और दोस्तों कभी कभी मैं वीडियो नहीं बना पाता, तो ये मत सोचना कि वीडियो नहीं डालता हूँ मैं, क्योंकि टाइम नहीं मिलता तो ही नहीं बना पाता हूँ मैं दोस्तों। अब मैं देखो कुर्ते का सैंपल लेके आया हूँ तुम्हें। ये देखो हमारा ऑफिस है जहाँ हम काम करते हैं, जो जिस कंपनी में हम काम करते हैं ये कंपनी देखो दोस्तों, है नहीं, ये ऑफिस है, ये कटिंग रूम का मास्टर जी का। ये धागे फागे सारे रखे पड़े हैं, देखो ये है, ये धागे हैं, ये कपड़ा है, यहाँ सैंपल ऊपर है जो कारीगर को सैंपल के हिसाब से कटिंग दी जाती है देखो दोस्तों। और ये देखो इसमें कटिंग है, ये भी कटिंग है, ये सारे रखे हैं, इंडो कोटी और पजामा लोवर फोवर सारा चीज़ है इसमें कटिंग का दोस्तों। वही मार्केट में बिकता है जो हम बनाते हैं, दोस्तों वही मार्केट में बिकता है देखो। और हमारी आज वैल्यू नहीं है, तो दोस्तों सोच रहे हैं या वैल्यू नहीं है कुछ दोस्तों। अब देखो तुम प्यार बनाए रखो और मेरे चैनल को कॉम्फर्टी ब्लॉग को सपोर्ट इतना करो दोस्तों, मैं भी देखना चाहता हूँ यूट्यूब पे कितनी कमाई है दोस्तों। अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कुर्ते का सैंपल दोस्तों, वीडियो में बने रहो। देखो दोस्तों ये है सैंपल कुर्ते का, ये मैं तुम्हें लाया हूँ, देखो बैक कैमरे से तुम्हें दिखा रही हूँ। और इतना हो सके मैं तुमसे इसका बताऊँगा, समझाऊँगा क्या है क्या नहीं है, क्या रेट मिलता है दोस्तों क्या नहीं मिलता है। ये देखो रेडीमेड का काम है, यहाँ कभी भी आओ काम करो तो दोस्तों ई ब्लॉक नोएडा सेक्टर 63 में आना है दोस्तों। और गेट नंबर कंपनी का ये है E130 में आना है दोस्तों। ये काम इसी हिसाब से होता है, कुर्ता उड़ता सारी चीज़ बनती हैं। देखो मैं दिखाऊं तुम्हें, ये फ्लाइट बन रही है, ताबीज जो होता है कुर्ते का, ये है ताबीज बनने हैं देखो दोस्तों। और ये लेवल लग रहा है, ये साइज लेवल होता है कि पीस किस साइज का है, तो ये चार साइज का पीस है दोस्तों है बच्चे का। ये फिलहाल में इसका दोस्तों तुम बताओ क्या रेट होगा क्या नहीं होगा। और दोस्तों तुम मेरे साथ जुड़े रहोगे तो जहाँ भी तुम्हें काम करना हो तो मैं बता दूंगा कि क्या रेट मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। हवाई नहीं छोड़ूंगा दोस्तों में, जो होगा तुम्हारे आंखों के सामने होगा, क्या रेट मिलता है इसका क्या नहीं मिलता है दोस्तों। तुम्हें क्या लग रहा है क्या रेट होगा इसका दोस्तों मैं बताऊं तुम्हें, रेट 30 रुपये रेट है दोस्तों, कभी भी आ सकते हो और मैं दिलवाऊंगा इतना रेट दोस्तों। जो मैं कह रहा हूँ ना वो ही होगा बस दोस्तों, ये नहीं कि मैं इसके लिए वीडियो बना रहा हूँ तो ऐसे ही फेंक रहा हूँ, फेंकने वाली बात नहीं है दोस्तों। ये देखो कुर्ते का कुछ भी नहीं है, बैग में सिंपल है बिल्कुल। और ये बॉटम है, ये बैग में बस गोल बॉटम नहीं है, ऐसे पठानी कुर्ता नहीं है जो पठानी को होता है गोल होता है दोस्तों। और ये देखो कप में कुछ नहीं है, ना चाक पट्टी है ना वो है, बस अपने एक दो इंच का कितना फोल्ड करा और बना दिया। और ये बस मेन मुद्दा, ये सिंगल कॉलर चढ़ लिया है दोस्तों और फ्लैक्ट बन रही है, बस यही है और कुछ नहीं दोस्तों, है नहीं है देखो। हेलो दोस्तों, आज को तुम समझे होगे और आज के लिए इतना ही काफ़ी है। और जो भी स्टाइल आएगा दोस्तों मैं तुम्हें अंत में बताऊंगा। जय हिंद जय भारत।